हाय फ्रेंड, आज फिर से हम आए हैं बिड़हर घाट डीजे बजाने। देखिए हमारा सेटअप का। देखिए हमारा सेटअप अभी हम आप लोगों को चेक करके दिखलाते हैं। देखिए एक साउंड यहाँ पर भी है, एक साउंड वहाँ पे कोने भी लगाए हैं हम। अभी चेक करके हम आप लोगों को दिखलाते हैं।